हेलो मूर्ति एंड वाइफ, नाउ इन चेन्नई, मदुरई भी पास, फैमिली भी पास। हाँ, पसीना और गर्मी भी आसपास। जब बादल नहीं बरसता, मीनाक्षी गरजता। मीनाक्षी को स्वेट आता, घर का बैंड बजता। मूर्ति, देखो। बिफोर ये बादल मुझ पे गरजता, मैं एसी ऑन करता। मेरा वोल्टास ऑल वेदर एसी का एक्टिव डीह्यूमिडिफायर स्वेट भगाता और इंस्टा कूल कंप्रेसर सुपर डस्ट गार्ड और इंटेलिजेंट हीटिंग दे कंफर्ट ऑल ईयर राउंड। अब नो पसीना, ओनली पास आना।